गाइस मैं बता दूँ, आप देख रहे हैं अनबॉक्सिंग टॉयस और अनबॉक्स करेंगे एक फ़िशिंग गेम को, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग गेम है। ज़्यादातर बच्चे से बहुत लाइक करते हैं और ये सेल से चलते से शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग। सो गाइस मैं आपको बता दूं वीडियो शुरू होने से पहले कि आप मेरा प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, आपकी बहुत मेहरबानी होगी। सो हम बिना टाइम वेस्ट की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसे अनबॉक्स करते हैं। तो सबसे पहले हमने अनबॉक्स कर लिया है, तो इसको पहले मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। ऑन करेंगे ऐसे, ये ऐसे चलता है, ये ऐसे इसको डालो तो ये इस तरह बाहर आ जाती है, और ये इस तरह से इस तरह बाहर आ जाती है, और ये इस तरह बाहर आ जाती है। इसके उंगली डालनी पड़ती है इसके अंदर ये। तो वैसे आपको इसको मैं सबसे पहले इसका फंक्शन बताऊं कि इसका फंक्शन क्या है। इसका फंक्शन ये है, तो ऑन करें तो इसके अंदर ये जो है ये फ़िश को ऊपर कर देते हैं। इस तरह ये है, ये इसको भी हम डालेंगे। बच्चे एक तो तंग करते रहते हैं। ये हो गया। ये छोटा कज़न है मेरा जो फ़िश डाल रहा है। और सो गाइस ये हो गई फ़िशिंग गेम हमारी कंप्लीट। इसके अंदर सेल डलते हैं, 2 बैचेस डलती हैं, जिसकी वजह से ये ऑन होती है और ये फ़िश को हम ऐसे पकड़ते हैं। तो गाइस आज के इस वीडियो से इतना ही था। तो मेरा पेज ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और ऐसे ही और साथ बेल का आइकन से दबा दीजिएगा ऐसी नई नई वीडियोज़ देखने के लिए। अल्लाह हाफ़िज़।